हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका मेरी नई वीडियो में जिसमें मैं आज आपको सर्दी, जुकाम और सूखे कफ का घरेलू और अचूक रामबाण इलाज बताने जा रहा हूं। इसके लिए आपको चाहिए 2 चम्मच शुद्ध घी, 2 चम्मच बेसन यानी ग्राम फ्लोर, चीनी स्वाद अनुसार, इसमें आप शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, 2 कप दूध और थोड़े से बादाम या अखरोट। सबसे पहले आपने कढ़ाई में 2 चम्मच घी डालना है। घी जैसे ही गर्म हो जाता है, घी के गर्म होते ही आपने इसमें 2 चम्मच बेसन डाल देना है और धीरे धीरे इसे हिलाते रहना है। याद रखें कि आपने बेसन को बहुत ही धीमी आंच पर पकाना है। अब इसे आप धीरे धीरे हिलाते रहें जब तक बेसन का रंग चेंज ना होना शुरू हो जाए। जब बेसन का रंग सुनहरी हो जाएगा तो अब आप इसमें आप दूध डाल दीजिएगा। अब देखिए, जैसे आपने देखा है कि अब इसका रंग धीरे धीरे चेंज हो गया है और सुनहरे रंग का हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे 2 कप दूध। दूध डालते ही आपने इसको धीरे धीरे हिलाते रहना है ताकि बेसन की गांठें ना बन जाएं। दूध के साथ आपने इसमें चीनी भी डाल देनी है। दूध डालने के बाद अब आप गैस तेज कर दीजिए और इसके उबलने का इंतजार कीजिए। देखिए, अब इसके अंदर उबाल आ गया है। अब उबाल आने के बाद आपने इसमें अखरोट डाल देने हैं। ये देखिए, अब मैंने इसमें अखरोट डाल दिए हैं और इसको अब आपने थोड़ा सा और पका के गैस बंद कर देना है। अब आपका शीरा बनकर तैयार हो गया है। शीरे का सेवन करने से पहले आपको 2-3 चीजों का बहुत ही ध्यान रखना है। पहला, शीरा गरम गरम पीना है आपने। दूसरा, शीरा रात को ही पीना है सोने से पहले। और तीसरा, शीरा पीने के बाद आपने कुछ भी नहीं खाना पीना और तुरंत ही शीरा पीने के बाद सो जाना है, तभी इसका पूरा आपको लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, यह थी शीरा बनाने की विधि। अब आप मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू।